Hello, I'm Romila. Welcome back to Word Bar Made Easy. In today's session, we'll learn how to talk about science and scientists. So here's a preview. Let's take a quick look at the words that you'll be learning today. Anthropologist, astronomer, geologist, biologist, botanist, zoologist, entomologist, philologist, semanticist, and sociologist. Let's begin. So the first scientist is anthropologist. Anthropology kya hai? It is the scientific study of humanity. So an anthropologist studies humanity. Okay? He studies human behavior, human biology, cultures, societies. In sab ki study karta hai anthropologist. Next hai astronomer. Astronomer studies what's above. Upar kya hai? What's above? Celestial bodies. What are celestial bodies? Planets, galaxies, moon, stars. These are called celestial bodies or heavenly bodies. So, in sabko jo study karta hai, usko astronomer bolte hai. Next hai geologist. Geologist studies what's below. Okay, niche kya hai? What's below? The earth. Okay, so geologist studies the structure of earth. Okay, that includes the solid as well as liquid structure of earth. So, usme aage mountains, minerals, rocks, oceans, right? So, in sab ko jo study karta hai, usse hum geologist bolte hai. Next is biologist. Biologist studies what is life. Wo life ko study karta hai. All living organisms, all forms of life, okay? Plants, animals, humans, ye sab aa jate hai biology mein, okay? And biology has two categories, botany and zoology. Ye hum aage dekhenge. So botanist, okay, it is a branch of biology, botany, okay. Flora and fauna. Flora and fauna suna hoga aapne. Flora is plant life, plant, trees, flowers, ye sab flora mein aate. And fauna is animals, okay. So a botanist studies flora, fruits, flowers, plants, trees. In sab ki study hoti hai botany. Okay, और उसको उस साइंटिस्ट को बोलते हैं हम बॉटनिस्ट. नेक्स्ट इज जूलॉजिस्ट. जूलॉजिस्ट स्टडीज फौना. ओके, उसमें आते हैं एनिमल्स, बर्ड्स, फिश, रेप्टाइल्स. ओके, सो एनिमल्स को, फौना को जो स्टडी करता है, दैट साइंटिस्ट इज कॉल्ड अ जूलॉजिस्ट. जैसे जू में क्या होते हैं? एनिमल्स, राइट? तो जू एनिमल्स. तो जूलॉजिस्ट एनिमल्स को स्टडी करता है. एंटोमोलॉजिस्ट. एंटोमोलॉजिस्ट इंसेक्ट्स को स्टडी करता है, कीड़े मकोड़ों को स्टडी करता है. ओके, जैसे बटरफ्लाइज है, बग्स है, बीज, बीटल्स, इन सब को स्टडी करता है एंटोमोलॉजिस्ट. इट्स अ ब्रांच ऑफ जूलॉजी. ये जूलॉजी के अंदर आता है. ओके, फिलोलॉजिस्ट. फिलोलॉजिस्ट ये एक लिंग्विस्टिक साइंटिस्ट है. ओके, इट इज रिलेटेड टू लैंग्वेज. लिंग्विस्टिक मतलब रिलेटेड टू लैंग्वेज. So, a philologist studies the structure and historical development of languages. So, basically, languages ki history ko study karta hai philologist. Next hai semanticist. Semanticist is also a linguistic scientist. Language se related hai. A semanticist studies semantics. Semantics is basically the meanings of words. So, meaning, reference, truth. Inki study karta hai semanticist. So, जो भी words होते हैं, not just the dictionary meanings, a semanticist does the in-depth study of meanings of words. Sociologist, sociologist society को study करता है, human social behavior, social relationships, sociology, okay? Sociology की study करता है sociologist. I hope these are clear. अब origins and related words समझते हैं. एंथ्रोपोलॉजिस्ट है. एंथ्रोपोलॉजिस्ट कम्स फ्रॉम ग्रीक एंथ्रोपोस. ये हमने पहले किया है इन द फर्स्ट सेशन. एंथ्रोपोस इज मैनकाइंड एंड लोगोस इज द स्टडी और साइंस. द स्टडी ऑफ मैनकाइंड इज एंथ्रोपोलॉजी एंड इसका एडजेक्टिव है एंथ्रोपोलॉजिकल. एस्ट्रोनॉमर ये ग्रीक से आया है. एस्ट्रॉन, एस्ट्रॉन का मतलब है स्टार. एंड नोमोस, नोमोस का मतलब है अरेंजमेंट, लॉ और ऑर्डर. द अरेंजमेंट of stars or the order of stars, okay, that is astronomy. Okay, and the adjective is astronomical.
एस्ट्रोनॉमिकल के दो मीनिंग्स है, एक तो मतलब रिलेटेड रिलेटिंग टू एस्ट्रोनॉमी, एस्ट्रोनॉमी से जो रिलेटेड है दैट इज एस्ट्रोनॉमिकल, एंड दूसरा मीनिंग है एक्सट्रीमली लार्ज. ओके, एस्ट्रोनॉमिकल मतलब एक्सट्रीमली लार्ज, जैसे एस्ट्रोनॉमिकल नंबर्स. फॉर एग्जाम्पल न्यूज़ में हम देखते थे राइट, जब ड्यूरिंग द सेकेंड वेव जब केसेस बहुत ज़्यादा थे, तो वी वुड सी ऑन द न्यूज़ कि आज इतने सारे केसेस थे. सो हाउ वुड यू डिस्क्राइब द लार्ज नंबर ऑफ केसेस? द नंबर ऑफ कोविड केसेस टुडे वॉज एस्ट्रोनॉमिकल, मतलब बहुत ज़्यादा केसेस थे, एक्सट्रीमली लार्ज नंबर ऑफ केसेस. तो दो मीनिंग्स होते हैं, रिलेटिंग टू एस्ट्रोनॉमी या एक्सट्रीमली लार्ज. एस्ट्रॉन स्टार से कुछ वर्ड्स आए हैं, जैसे एस्ट्रोलॉजी. एस्ट्रोलॉजी मतलब एस्ट्रॉन प्लस लोगोस. एस्ट्रोलॉजी इज द प्रेडिक्शन ऑफ लाइफ इवेंट्स बेस्ड ऑन सेलेस्टियल बॉडीज. जैसे न्यूज़पेपर में सेक्शन आता है हॉरोस्कोप, या टीवी पे भी आता है हॉरोस्कोप, डेली हॉरोस्कोप होता है. तो स्टार्स और प्लैनेटरी पोजिशंस के बेसिस पर लाइफ इवेंट्स प्रेडिक्ट करना, भविष्यवाणी करना, दैट इज एस्ट्रोलॉजी. ओके, जैसे वीनस है या सैटर्न है, शनि है. शनि इज नॉर्मली इट इज एसोसिएटेड विद सैडनेस एंड ऑब्स्ट्रक्शन, कि इसकी वजह से आपका बैड लक चल रहा है या आपका खराब टाइम चल रहा है. सो ऑल दिस प्रेडिक्शन बेस्ड ऑन स्टार्स एंड प्लैनेट्स, दैट इज योर एस्ट्रोलॉजी. नेक्स्ट इज एस्ट्रोनॉट. एस्ट्रोनॉट कम्स फ्रॉम एस्ट्रॉन एंड नॉटिस. नॉटिस ये ग्रीक है फॉर सेलर. ओके, सो एन एस्ट्रोनॉट इज बेसिकली अ सेलर अमंग स्टार्स. ओके, अ सेलर अमंग स्टार्स. इसी को रशियन में कॉस्मोनॉट बोलते हैं. एस्ट्रोनॉट को रशियन में कॉस्मोनॉट बोलते हैं. दिस वर्ड इज डिराइव्ड फ्रॉम कॉस्मोस, जिसका ग्रीक में मतलब है यूनिवर्स. कॉस्मोस का मतलब है यूनिवर्स, हेंस कॉस्मोनॉट. ओके, एस्ट्रोनॉट कॉस्मोनॉट बेसिकली सेम ही है, लेकिन रशियन में कॉस्मोनॉट बोलते हैं. इसी से रिलेटेड वर्ड्स है, नॉटिस से आया है नॉटिकल. नॉटिकल मतलब रिलेटिंग टू सेलर्स, शिप्स, नेविगेशन, एनीथिंग रिलेटेड टू सेलिंग, शिप्स, नेविगेशन, इन सब से जो रिलेटेड है उसको नॉटिकल बोलते हैं. नॉटिकल वर्ड आ गया तो समझो इट्स रिलेटेड टू शिप्स एंड सेलिंग. ओके, नॉजिया. नॉजिया कम्स फ्रॉम नॉज, जिसका मतलब है शिप. ओके, तो नॉजिया का एक्चुअल मीनिंग है सी सिकनेस या शिप सिकनेस. सो बहुत सारे लोगों को दे फील सिक, उनको उल्टी जैसे होता है ऑन व्हेन दे आर ऑन द शिप. लेकिन ये सिर्फ शिप के लिए नहीं है, इन जनरल ऑल्सो व्हेन यू आर फीलिंग सिक या उल्टी जैसा, व्हेन यू फील लाइक वॉमिटिंग, तो उस फीलिंग को हम नॉजिया बोलते हैं. ओके, जैसे आई एम फीलिंग नॉशियस, आई एम नॉशियस. ओके, सो दैट इज नॉजिया. नोट द प्रोनंसिएशन. कुछ और वर्ड्स हैं एस्ट्रॉन से आए हैं, जैसे एस्टर. एस्टर इज अ स्टार शेप्ड फ्लावर. ओके, दिस इज द एस्टर. एस्टरिस्क. एस्टरिस्क इज अ स्टार शेप्ड सिंबल, अपने कीबोर्ड पे देखा होगा, दिस इज एस्टरिस्क. एस्ट्रोफिजिक्स, इट्स अ ब्रांच ऑफ फिजिक्स डीलिंग विथ हेवनली बॉडीज. प्लैनेट्स, स्टार्स, मून, इन सब से रिलेटेड जो ब्रांच ऑफ फिजिक्स है दैट इज एस्ट्रोफिजिक्स. ओके, एंड डिजास्टर. डिजास्टर इज अ मिसफॉर्चून और अ कलामिटी, जैसे सुनामी, अर्थक्वेक, वॉल्केनो, दीज आर योर दीज आर कॉल्ड डिजास्टर्स, राइट. तो एंशियंट टाइम्स में देयर वाज दिस बिलीफ, जैसे एस्ट्रोलॉजी में होता है स्टार्स एंड प्लैनेट्स से प्रेडिक्ट होते हैं इवेंट्स, वैसे ही इन एंशियंट टाइम्स देयर वाज दिस बिलीफ दैट बिकॉज ऑफ द प्लैनेटरी पोजिशंस, बिकॉज ऑफ द स्टार्स, बुरी चीज़ें होती हैं या जो कलामिटीज़ होती है, जैसे अर्थक्वेक हो गया या सुनामी आ गई, वॉल्केनो इरप्ट हो गया. सो इट हैपन्ड बिकॉज द स्टार्स आर इन ऑपोजिशन, या उन प्लैनेटरी पोजिशन की वजह से वो हुआ, एंड दैट्स हाउ द वर्ड डिजास्टर केम. ओके, नोमोस से भी कुछ वर्ड्स आए हैं, जैसे ऑटोनॉमी. ऑटोनॉमी कम्स फ्रॉम ऑटोस. ऑटोस का मतलब है सेल्फ प्लस नोमोस. ऑटोनॉमी का मतलब है इंडिपेंडेंस. ओके, जैसे बोलते हैं ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशंस, ऑटोनॉमस कॉलेजेस, मतलब इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशंस होते हैं, वो खुद कंट्रोल करते हैं उनका एकेडमिक जो भी है वो खुद कंट्रोल करता है. दे इंडिपेंडेंटली रन द इंस्टीट्यूशन, दे आर नॉट गवर्न्ड बाय एनी अदर बॉडी, दे आर नॉट गवर्न्ड बाय एनी गवर्नमेंट. सो ऑटोनॉमस, ओके, दैट इज ऑटोनॉमी, इंडिपेंडेंस.
मेट्रोनोम, मेट्रोनोम आया है मेट्रॉन से, मेट्रॉन इज मेजरमेंट प्लस नोमोस. अ मेट्रोनोम इज अ डिवाइस यूज बाय म्यूजिशियंस टू मार्क टाइम बाय रेगुलरली रिपीटेड टिक. ओके, इस डिवाइस को बोलते हैं मेट्रोनोम. एंड ये जो होता है इट कीप्स मूविंग ओके साइड टू साइड एंड इट मेक्स दिस टिक्स टिक टिक टिक. ओके, तो वो टिक साउंड इट इज यूज बाय म्यूजिशियंस, म्यूजिशियंस यूज करते हैं ये मेट्रोनोम. जियोलॉजिस्ट, जियोलॉजिस्ट कम्स फ्रॉम जी, जी मीन्स अर्थ. ओके, एंड लोगोस मतलब स्टडी, सो बेसिकली द स्टडी ऑफ अर्थ, दैट इज जियोलॉजी एंड द ऑब्जेक्टिव इज जियोलॉजिकल. जी से वर्ड्स आए हैं जैसे ज्योमेट्री, ज्योमेट्री तो पता है, सो इसका मीनिंग है मेजरमेंट ऑफ अर्थ. स्कूल में किया है हमने, स्टडी किया है ज्योमेट्री, राइट, जैसे सर्कल है, फाइंड द एरिया ऑफ द सर्कल, रेडियस फाइंड आउट करो, पेरीमीटर फाइंड आउट करो, तो दैट वॉज योर ज्योमेट्री. ओके, एंड जो ये मेजरमेंट करता है इसको ज्योमेट्रिशियन बोलते हैं. वैसे ही ज्योग्राफी, ज्योग्राफी कम्स फ्रॉम जी प्लस ग्राफी, ग्राफी मीन्स टू राइट. ओके, तो राइटिंग अबाउट और मैपिंग द अर्थ, दैट इज ज्योग्राफी, और ये जो करता है उसको ज्योग्राफर बोलते हैं. ओके, बायोलॉजिस्ट, दिस कम्स फ्रॉम ग्रीक, बायोस मीन्स लाइफ एंड लोगोस मीन्स स्टडी, द स्टडी ऑफ लाइफ, ऑल लिविंग ऑर्गेनिजम्स, दैट इज बायोलॉजी, एडजेक्टिव है बायोलॉजिकल. बायोस से कुछ वर्ड्स आए हैं जैसे बायोग्राफी, बायोस प्लस ग्राफी, किसी की लाइफ के बारे में लिखना, राइटिंग अबाउट समवन्स लाइफ, दैट इज अ बायोग्राफी. ऑटोबायोग्राफी, ऑटोस मतलब सेल्फ एंड ग्राफी, ओके, खुद के बारे में लिखना, टू राइट अबाउट वंस ओन लाइफ. ओके, खुद के बारे में जो लिखते हैं दैट इज एन ऑटोबायोग्राफी, दूसरों की लाइफ के बारे में जो लिखते हैं दैट इज अ बायोग्राफी. बायोप्सी, बायोप्सी कम्स फ्रॉम बायोस प्लस ऑप्सिस, ऑप्सिस का मतलब है व्यू. ओके, सो बायोप्सी इज अ मेडिकल एग्जामिनेशन थ्रू अ माइक्रोस्कोप, जैसे किसी पेशेंट, कोई पेशेंट है, ही हैड अ ट्यूमर, तो उसका सर्जरी करके द ट्यूमर विल बी रिमूव्ड एंड इट विल बी बायोप्सीड. ओके, इट विल बी सेंट फॉर बायोप्सी, फिर इट विल बी एग्जामिंड एंड देन इट विल बी डिटरमिंड वेदर इट इज कैंसरस और वेदर इट्स नॉट कैंसरस. ओके, दैट इज बायोप्सी. ऑटोप्सी, ऑटोस प्लस ऑप्सिस, इट इज अ मेडिकल एग्जामिनेशन ऑफ अ कॉर्प्स, डेड बॉडी का जो मेडिकल एग्जामिनेशन होता है दैट इज कॉल्ड ऑटोप्सी. बॉटनिस्ट, बॉटनिस्ट ग्रीक से आया है, फ्रॉम अ ग्रीक वर्ड बोटेन विच मीन्स प्लांट. ओके, स्टडी ऑफ प्लांट लाइफ, दैट इज बॉटनी, एडजेक्टिव है बॉटनिकल. जूलॉजिस्ट, जूलॉजिस्ट कम्स फ्रॉम ग्रीक zoon, zoon means animal. okay, study of animals, zoology, adjective है zoological. अच्छा, zoos, zoos में हम animal animals देखने जाते हैं, right, so zoo is basically a short form of zoological garden, zoological garden. okay, इसका short form है zoo. zoon से word आया है zodiac, जोडियाक तो पता होगा, जोडियाक साइंस या स्टार साइंस, हॉरोस्कोप साइंस जो होते हैं. ओके, ओके, कैंसर, लियो, पाइसिस, तो ये भी एनिमल्स से आए हैं. कैंसर ये क्रैब का पिक्चर होता है, राइट, लियो इज रिप्रेजेंटेड बाय लायन, पाइसिस इज रिप्रेजेंटेड बाय फिश, स्कॉर्पियो इज रिप्रेजेंटेड बाय स्कॉर्पियन. ओके, टॉरस, एरी, सो ये एनिमल्स से आए हैं जोडियाक साइंस. ओके, डिराइव फ्रॉम ज़ोयन. ओके, मैच द फॉलोइंग है, आप रीड द वर्ड्स एंड उनको उनके रिस्पेक्टिव मीनिंग से मैच कर लो, पॉज द वीडियो एंड मार्क योर आंसर्स. आई होप यू हैव मार्क्ड योर आंसर्स, लेट्स चेक. एंथ्रोपोलॉजी इज द स्टडी ऑफ साइंस ऑफ ह्यूमन डेवलपमेंट, ह्यूमैनिटी को स्टडी करता है anthropologist. astronomy is h, science of heavens, heavenly bodies, celestial bodies ki study hoti hai astronomy. astrology is a, theory of influence of stars and planets on human events. geology is f, science of composition of earth. geometry is I,
मैथमेटिकल साइंस, मैथ्स में हम पढ़ते थे ज्योमेट्री, राइट। बायोलॉजी ऑल लिविंग मैटर, लिविंग ऑर्गेनिजम्स। बॉटनी इज ई, साइंस ऑफ प्लांट्स, प्लांट्स ट्रीज। जूलॉजी इज जी, एनिमल्स, साइंस ऑफ एनिमल लाइफ। एंड ज्योग्राफी इज बी, अर्थ मैपिंग, राइटिंग अबाउट द अर्थ और मैपिंग द अर्थ। नाउ वी हैव सम येस एंड नो क्वेश्चंस। अगेन पॉज द वीडियो, रीड द क्वेश्चंस, ध्यान से पढ़िए एंड येस एंड नो, येस या नो मार्क कीजिए। ओके, आर एस्ट्रोनॉमिकल नंबर्स स्मॉल? नो, द आंसर इज नो। एस्ट्रोनॉमिकल का मतलब है एक्सट्रीमली लार्ज, लार्ज नंबर्स, तो नो। आर नॉटिकल मनोवर्स कैरिड ऑन एट सी? नॉटिकल, एनीथिंग दैट मेंशंस नॉटिकल, मतलब इट इज रिलेटेड टू शिप्स, सेलिंग, सब पानी में होता है, एट द सी। ओके, सो नॉटिकल मनोवर्स आर कैरिड ऑन एट सी, तो द आंसर इज येस। डज अ ज्योमेट्रिशियन वर्क विथ मैथमेटिक्स? येस। Does an author write an autobiography about someone else's life? No. Autobiography मतलब खुद के life के बारे में लिखना, अपने आप के बारे में लिखना। किसी और के life के बारे में लिखना is biography. Someone else's life मतलब biography. So no. Is a metronome used in the study of mathematics? No. Metronome कौन use करते हैं? Musicians use करते हैं। Is a biopsy performed on a dead body? No. बायोप्सी लिविंग मैटर पे यूज होता है, जैसे मैंने वो ट्यूमर का एग्जाम्पल दिया, तो लिविंग फॉर्म, लिविंग लाइफ पे जो स्टडी होता है या एनी लिविंग मैटर पे जो स्टडी होता है, दैट इज बायोप्सी। इज एन ऑटोप्सी परफॉर्म्ड टू करेक्ट अ सर्जिकल प्रॉब्लम? नो, ऑटोप्सी इज परफॉर्म्ड ऑन अ कॉर्प्स, डेड बॉडी पे परफॉर्म होता है ऑटोप्सी। ओके, मूविंग ऑन नाउ, एंटोमोलॉजिस्ट, एंटोमोलॉजिस्ट कम्स फ्रॉम ग्रीक एन प्लस टोम। ओके, एन मतलब इन एंड टोम मतलब अ कटिंग, सो कटिंग इन। ओके, एंड लॉजी इज स्टडी ऑफ। ओके, सो द स्टडी ऑफ कटिंग इन। ओके, तो इंसेक्ट्स को कैसे स्टडी करते हैं? उनको कट किया जाता है, कट इज मेड, एंड उनके जो अंदर के पार्ट्स होते हैं उनको स्टडी किया जाता है। ओके, दैट इज एंटोमोलॉजी, एडजेक्टिव है एंटोमोलॉजिकल। द वर्ड इंसेक्ट ये लैटिन से आया है, इन, द प्रीफिक्स इन विच मीन्स इन, अंदर, एंड सेक्टस मीन्स टू कट। ओके, टू कट, दैट्स हाउ द वर्ड इंसेक्ट इज डिराइव्ड। नाउ इन प्लस स्टोम हमने देखा ग्रीक में, उसका मतलब है टू कट इन, टू मेक अ कट। वैसे ही एक, एक का मतलब है आउट, इन मतलब अंदर एंड एक मतलब आउट, बाहर, टू कट आउट, कट इन एंड कट आउट। इस एक से ही डिराइव हुआ है इंग्लिश प्रीफिक्स एक। ये के यहाँ पे हो गया सी। ओके, सो एक का मतलब है आउट। ओके, इससे ही कुछ वर्ड्स आए हैं, वर्ड्स फॉर्म्ड बाय कंबाइनिंग एक एंड टोम, जैसे टॉन्सिलेक्टोमी, टॉन्सिलेक्टोमी टू सर्जिकली रिमूव द टॉन्सिल्स, appendectomy to surgically remove the appendix, mastectomy to surgically remove the breast, hysterectomy to surgically remove the uterus. So a cut is made and that particular organ is removed, that part is removed, egg and tomb. Okay, aur ek word aaya hai from egg, eccentric, eccentric. Okay, note the pronunciation, eccentric. ग्रीक रूट्स भी है इसके और लैटिन रूट्स भी हैं। ओके, एक मतलब आउट, वैसे ही लैटिन में एक्स मतलब आउट, एंड केंट्रॉन या सेंट्रम जिसका मतलब है सेंटर, सो बेसिकली आउट ऑफ सेंटर, आउट ऑफ सेंटर, नॉट इन द सेंटर, आउट ऑफ सेंटर, डिविएटिंग फ्रॉम द सेंटर। ऑड, स्ट्रेंज बिहेवियर, अगर कोई अजीब से बिहेव करता है, स्ट्रेंजली, ऑडली बिहेव करता है, तो उसे हम एक्सेंट्रिक बोलते हैं। ही इज़ वेरी एक्सेंट्रिक, मतलब बहुत अजीब से बिहेव करता है, बहुत ऑडली बिहेव करता है। ओके, टोम से भी कुछ वर्ड्स आए, जैसे एटम, एटम का मतलब है वन दैट कैन नॉट बी कट फर्दर, जो और कट नहीं हो सकता उसको एटम बोलते हैं। एनाटोमी, एनाटोमी मतलब कटिंग अप अ प्लांट और एनिमल टू डिटरमाइन इट्स बॉडीली स्ट्रक्चर, दैट इज एनाटोमी।
इन जनरल बॉडी स्ट्रक्चर जो होता है उसे एनाटॉमी बोलते हैं। टोम का मतलब अ लार्ज हैवी बुक, बहुत ही वजन, बहुत ही बड़ी बुक होगी तो उसे टोम बोलते हैं उस बुक को। डिकोटोमी, डिकोटोमी का मतलब है टू स्प्लिट इनटू टू, दो हिस्से करना, ओके उसको डिकोटोमी बोलते हैं। एपिटोमी, ओके नोट द प्रोनंसिएशन, एपिटोमी, एपिटोमी का मतलब है समरी, ओके और दूसरा मीनिंग हो जाता है उसका एन एग्जाम्पल ऑफ पर्टिकुलर टाइप और क्वालिटी, किसी पर्टिकुलर क्वालिटी या पर्टिकुलर टाइप को जो रिप्रेजेंट करता है उसको एपिटोमी बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल, शी इज द एपिटोमी ऑफ काइंडनेस, मतलब शी इज सो काइंड कि शी इज एन एग्जाम्पल, शी इज अ परफेक्ट एग्जाम्पल ऑफ काइंडनेस, शी रिप्रेजेंट्स काइंडनेस। या जैसे बोलते हैं दैट मैन ही इज द एपिटोमी ऑफ सक्सेस, मतलब वो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल है, ही इज द परफेक्ट एग्जाम्पल ऑफ सक्सेस, तो दैट इज एपिटोमी। ओके, फिलोलॉजिस्ट, फिलोलॉजिस्ट कम्स फ्रॉम फिलीन प्लस लोगोस। फिलीन ये भी हमने किया है इन द फर्स्ट सेशन, फिलीन का मतलब है टू लव, जैसे हमने देखा था फिलैंथ्रोपिस्ट, राइट, फिलीन मतलब लव एंड लोगोस मतलब वर्ड और स्पीच। लोगोस के दो मीनिंग होते हैं, पहले हमने देखा लोगोस मीन्स स्टडी और साइंस, और दूसरा एक मीनिंग है लोगोस का वर्ड्स और स्पीच। तो फिलोलॉजी इज द लव ऑफ वर्ड्स, ओके लव ऑफ वर्ड्स। फिलोलॉजिस्ट क्या स्टडी करता है, ही स्टडीज द हिस्ट्री ऑफ लैंग्वेज, ही इज अ लिंग्विस्टिक साइंटिस्ट, राइट, सो दैट इज फिलोलॉजी एंड द एडजेक्टिव इज फिलोलॉजिकल। फिलीन से कुछ वर्ड्स आए हैं जैसे फिलैंथ्रोपी, वी ऑलरेडी डन दिस, लव ऑफ मैनकाइंड, जैसे मिजेंथ्रोप, मिजेंथ्रोप, मिजेन मतलब टू हेट एंड फिलिन मतलब टू लव, के लव ऑफ मैनकाइंड। फिलैंडर, फिलैंडर का मतलब है टू फ्रीक्वेंटली एंटर इनटू कैजुअल सेक्सुअल रिलेशनशिप्स, मतलब कोई एक सीरियस रिलेशनशिप नहीं है, यू डोंट रियली लव एनीबडी, बट दिस कैजुअल रिलेशनशिप यू वांट जस्ट टाइम पास के लिए, जस्ट मज़े के लिए यू वांट अ कैजुअल सेक्सुअल रिलेशनशिप, दैट इज कॉल्ड टू फिलैंडर। एंड अ पर्सन हु एंटर्स इन सच रिलेशनशिप्स इज कॉल्ड अ फिलैंडरर, ओके फिलैंडरर, उसके ई आर उसके आगे ऐड कर दो तो फिलैंडरर। फिलॉसॉफी, फिलॉसॉफी इज द लव ऑफ विजडम, ओके फिलहार्मोनिक, फिलहार्मोनिक इज द लव फॉर और डिवोशन टू म्यूजिक, जैसे हारमोनी, हारमोनी इज रिलेटेड टू म्यूजिक, राइट, सो जिसे म्यूजिक से बहुत प्यार हो और अ पर्सन हु इज डिवोटेड टू म्यूजिक उसे बोलते हैं फिलहार्मोनिक। फिल्ट्रे, फिल्ट्रे इज अ ड्रिंक दैट अराउजेज लव एंड डिजायर, अ लव पोशन, ओके जिसे पीकर आप में बहुत ज़्यादा डिजायर आ जाए कि डिज़ायर एंड लव, तो दैट इज फिल्ट्रे। बहुत ही रेयरली यूज वर्ड है, लाइक आज के दिन में तो आई डोंट थिंक यू रीड दैट वर्ड एनी वेयर, इट्स रेयरली यूज वर्ड, तो उसकी जगह पे ये एक पॉपुलर वर्ड है एफ्रोडीजियाक, एफ्रोडीजियाक, एफ्रोडीजियाक का मतलब है समथिंग दैट अराउजेज सेक्शुअल डिज़ायर, कोई ऐसी चीज़ जैसे पीकर या खाकर और एनी सच थिंग दैट अराउजेज सेक्शुअल डिज़ायर, सेक्शुअल फीलिंग्स जिससे आप में आ जाए, सो दैट थिंग, दैट ऑब्जेक्ट इज एन एफ्रोडीजियाक। इट कम्स फ्रॉम एफ्रोडाइट, एफ्रोडाइट वॉज द ग्रीक गॉडेस ऑफ लव एंड ब्यूटी, ओके सो एफ्रोडीजियाक। बिब्लियोफाइल, एडमायरर ऑफ बुक्स, जिसे बुक्स बहुत ज़्यादा पसंद हो, जिसे बुक्स रीड करना बहुत ज़्यादा पसंद हो, सो उस उसको हम बोलेंगे बिब्लियोफाइल, ही इज अ बिब्लियोफाइल। एंग्लोफाइल, एन एडमायरर ऑफ इंग्लैंड और ब्रिटेन, जिसको ब्रिटिश चीज़ों से बहुत प्यार है उसे बोलते हैं एंग्लोफाइल, ओके। सेमेंटिसिस्ट, सेमेंटिसिस्ट भी ग्रीक से आया है, सेमेंटिकोस विच मीन्स सिग्निफिकेंट, इम्पॉर्टेंट, द स्टडी इज सेमेंटिक्स, ओके द स्टडी ऑफ मीनिंग्स ऑफ वर्ड्स एंड द एडजेक्टिव इज सेमेंटिक। सोशियोलॉजिस्ट, नोट द प्रोनंसिएशन, सोशियोलॉजिस्ट नॉट सोशियोलॉजिस्ट, जैसे हम बोलते हैं सोशल, राइट, लेकिन सोशियोलॉजिस्ट होता है, सोशियोलॉजिस्ट नहीं होता, ओके सोशियोलॉजिस्ट सी। ये लैटिन से आया है सोशियस प्लस लोगोस, सोशियस का मतलब है कंपेनियन, साथी, एंड लोगोस इज स्टडी, सो द स्टडी ऑफ कंपेनियनशिप और द स्टडी ऑफ society, that is sociology, adjective है sociological।
सोसियस से कुछ वर्ड आए हैं जैसे सोसाइटी. सोसाइटी इज वॉट अ कम्युनिटी, जहाँ लोग साथ रहते हैं, अ ग्रुप ऑफ पीपल लिविंग इन अ कम्युनिटी. सोशल रिलेटिंग टू सोसाइटी, जैसे सोशल स्टडीज, राइट. असोशल मतलब विथड्रॉन या अवॉइड्स कॉन्टैक्ट विथ अदर्स, जिस इंसान को ज़्यादा किसी के साथ इन्वॉल्व होना पसंद नहीं है, ज़्यादा दूर दूर रहता है, अवॉइड्स कॉन्टैक्ट विद अदर पीपल, उसे हम असोशल बोलेंगे. ही इज अ वेरी असोशल पर्सन, वो दूसरों के साथ ज़्यादा मिक्स नहीं होता. एंटी सोशल, समवन हु डिसलाइक्स पीपल, समवन हु इज डिस्ट्रक्टिव टू सोसाइटी, जैसे क्रिमिनल्स होते हैं, या जो बुरी चीज़ें होते, जैसे टेररिज्म. दीज आर एंटी सोशल एलिमेंट्स, ओके. थिंग्स दैट आर और पीपल दैट आर डिस्ट्रक्टिव टू द सोसाइटी, जो लोगों को नुकसान पहुंचा सकते हैं, ओके. समथिंग और समवन दैट कैन हार्म अदर्स, दैट कैन डिस्ट्रक्ट द सोसाइटी, दैट कैन डिस्ट्रक्ट कम्युनिटीज, दैट इज एंटी सोशल. एंड सोशलाइज, सोशलाइज का मतलब है टू मिक्स सोशली. गो एंड सोशलाइज, यू नो, गेट टू नो पीपल, बात करो, मिक्स हो जाओ उनके साथ, दैट इज सोशलाइज. नाउ मैच द फॉलोइंग है अगेन. रीड द वर्ड्स केयरफुली, मैच देम विद देयर रिस्पेक्टिव मीनिंग्स. पॉज द वीडियो, लेट्स चेक योर आंसर्स. एंटोमोलॉजी, स्टडी ऑफ इंसेक्ट्स, साइंस डीलिंग विद इंसेक्ट्स, कीड़े मकोड़े, बग्स, बीज, बटरफ्लाइज, राइट. एक्सेंट्रिसिटी, एक्सेंट्रिसिटी क्या है? स्ट्रेंजनेस, ऑडनेस, सो जो अजीब से बिहेव करता है उसको एक्सेंट्रिक बोलते हैं. एनाटॉमी इज ए फिजिकल स्ट्रक्चर, ओके, बॉडीली स्ट्रक्चर. डिकोटॉमी मतलब क्या? टू कट इन टू टू पार्ट्स, कंडीशन ऑफ बींग स्प्लिट इन टू टू पार्ट्स. एपिटमी, एपिटमी इज समरी, रिप्रेजेंटेशन ऑफ द होल, एपिटमी ऑफ सक्सेस, एपिटमी ऑफ काइंडनेस. फिलोलॉजी इज डी लिंग्विस्टिक्स, लैंग्वेज से रिलेटेड है. सेमेंटिक्स इज सी साइंस ऑफ मीनिंग्स ऑफ वर्ड्स, वर्ड्स के मीनिंग्स का जो स्टडी है, दैट इज सेमेंटिक्स. सोशियोलॉजी, सोशियोलॉजी इज एफ साइंस ऑफ सोशल स्ट्रक्चर्स, सोसाइटी, कस्टम, कम्युनिटीज का जो स्टडी है, दैट इज सोशियोलॉजी. एंड एफ्रोडीजियाक, एफ्रोडीजियाक इज जी दैट विच कॉजेज सेक्शुअल अराउजल. अगेन वी हैव सम येस और नो क्वेश्चन. रीड द क्वेश्चन केयरफुली एंड मार्क इफ द आंसर इज येस और नो. पॉज द वीडियो एंड मार्क योर आंसर्स. सो आई होप आपने आंसर्स मार्क कर लिए हैं. लेट्स चेक. इज अ फिलैंडर लाइकली टू बी फेथफुल टू देयर पार्टनर? क्या वो अपने पार्टनर से फेथफुल हो सकते हैं? नो. हु इज अ फिलैंडर? जो कैजुअली एंटर्स सेक्शुअल रिलेशनशिप्स किसी के भी साथ, ओके. दे आर नॉट लुकिंग फॉर लव, उनको सीरियस रिलेशनशिप नहीं चाहिए, बस टाइम पास के लिए, बस मजे के लिए, ओके. सो अ फिलैंडर विल नेवर बी फेथफुल टू देयर पार्टनर बिकॉज दे आर ऑलवेज गोइंग टू एंगेज इन कैजुअल रिलेशनशिप्स विद अदर पीपल. सो द आंसर इज नो. इज एन ईगोइस्ट द एपिटोमी ऑफ सेल्फिशनेस? ईगोइस्ट वी हैव डन इन द फर्स्ट सेशन पर्सनैलिटीज में, हमने देखा था. हु इज एन ईगोइस्ट? हु इज कंसर्न विद देमसेल्व्स, आई मी माई सेल्फ, वॉट्स इन इट फॉर मी. सो एन ईगोइस्ट इज एक्सट्रीमली सेल्फिश. सो एन ईगोइस्ट इज द एपिटोमी ऑफ सेल्फिशनेस. सो द आंसर इज येस. इज अ फिलैंथ्रोपिस्ट एंटी सोशल? नो. फिलैंथ्रोपिस्ट को लोग बहुत पसंद है. फिलिंग मतलब लव, दे लव पीपल, दे लव टू हेल्प पीपल, सो दे आर नॉट एंटी सोशल. ओके. नो. इज अ सेमेंटिसिस्ट इंटरेस्टेड इन मोर देन द डिक्शनरी मीनिंग ऑफ वर्ड्स? सिर्फ डिक्शनरी मीनिंग से उनको मतलब है? नो. वो इन डेप्थ स्टडी करते हैं, नॉट जस्ट द डिक्शनरी मीनिंग, इन डेप्थ डिटेल स्टडी ऑफ द मीनिंग्स ऑफ द वर्ड्स. सो येस. डज अ फिलोलॉजिस्ट अंडरस्टैंड एटिमोलॉजी? वॉट इज एटिमोलॉजी? एटिमोलॉजी इज बेसिकली द रूट्स, रूट्स ऑफ वर्ड्स, ओके. रूट्स, जैसे हमने देखा बहुत सारे वर्ड्स जो लैटिन से आए हैं, ग्रीक से आए, सो दोज आर द रूट वर्ड्स, ओके. सो एटिमोलॉजी इज द स्टडी ऑफ द वर्ड्स, वेयर डिड द वर्ड कम फ्रॉम, वॉट इज द रूट, ओके, वेयर डिड इट ओरिजिनेट, टू स्टडी द ओरिजिन ऑफ द वर्ड्स, दैट इज एटिमोलॉजी. सो अ फिलोलॉजिस्ट अंडरस्टैंड एटिमोलॉजी बिकॉज दे स्टडी द हिस्ट्री ऑफ लैंग्वेज, कि ये लैंग्वेज कैसे डेवलप हुई. सो ऑब्वियसली एटिमोलॉजी को वो समझते हैं. सो द आंसर इज येस. इज अ लाइट नॉवल कंसिडर्ड अ टोम? नो. टोम इज समथिंग दैट इज हैवी, अ बिग हैवी बुक, तो डेफिनेटली इट्स नॉट लाइट, ओके. सो नो.
Does a bibliophile enjoy literature? Yes, bibliophile कौन है? An admirer of books, जिसे books बहुत पसंद है, literature बहुत पसंद है, पढ़ना, books read करना पसंद है. Okay, so yes. Is an asocial person interested in improving social conditions? No. An asocial person is withdrawn, उनको ज़्यादा involved नहीं होना, उनको किसी से बात नहीं करनी है, they keep themselves away. Okay, so no. So I hope this is clear. So this is it for today's video. I hope you all enjoyed the session. अगर कोई question है आपके पास तो you can drop it in the comment section below and I'll answer those questions. अगर video अच्छा लगा हो, if you are finding this series useful, then you can show your support by subscribing to this channel. Thank you for watching. I'll see you all in the next video.